सो हाय गाइस, वेलकम बैक टू द न्यू ब्लॉग। अभी तुम्हारा भाई निकल चुका है नालागढ़ के लिए, क्योंकि मैंने तुम्हें पिछले ब्लॉग में बताया था कि हमें करानी है अपनी बाइक की सर्विस। ले रही अपनी बाइक और अभी हम जा रहे हैं इसकी सर्विस कराने, क्योंकि इसकी कंडीशन कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो चुकी है। एक तो इसके जो लेदर वगैरह वो गए हैं ब्रेक्स वाले, है ना, सर्विस होनी है। और एक तो ये बाइक ना बहुत ज़्यादा तेल पी रही है। तो फटाफट चलते हैं और इसकी सर्विस कराते हैं बिना किसी देरी से। तो लेट्स गो गाइस। एक तो ना इसकी सर्विस भी तगड़ी होनी है अब। तो अब चलते हैं, देखते हैं क्या सीन बनता है इसका, कराते हैं इसका काम। लेट्स गो गाइस। तो गाइस मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ सर्विस कराता हूँ, क्योंकि मेरा भाई बोल रहा था कि बॉबी के पास कराना है ना। पहुँच तो गए हैं, चलते हैं पार्क और इसकी सर्विस कराते हैं। और मैं चोटेगी सर्विस करानी भाई भी बैठ लगी है सर्विस को। इसकी सर्विस होनी है, ढंग से कराएंगे इस बार सर्विस इसकी। क्या हाल कराया वो देखिए, तब रियाल हो ले गए। तो गाइस अभी इसमें नया फ़िल्टर डालेगा, फ़िल्टर भी चेंज होना है इसका, क्योंकि फ़िल्टर का हाल देखो क्या हो गया है। गाइस और सीन नहीं हो गया। हाँ बंदा तेल भी होगा था। चलो थोड़ा अपने वाल बता गया और उससे जब नाटी आए नाटा वाला नट रह गया हो ना नट लाना। अच्छा नाटक तो भाई सर्विस तो होगी, 750 रुपये लग गया। अब चेक करते हैं कि सही हुई है कि नहीं, है ना। ब्रेक वगैरह चेक करते हैं, क्योंकि ब्रेक वगैरह भी सही करवाई। फ़िलहाल एक छोटी सी टेस्ट ड्राइव लेके आते हैं, फिर देखते हैं क्या परफॉर्मेंस है इसकी, है ना। तो चलते हैं अभी यहाँ से। नाउ इट्स टेस्ट ड्राइव टाइम, है ना। खींच के देखते हैं थोड़ी सी।
लाजवाब हो गया ना, ये शानदार, बिल्कुल बढ़िया। आवाज़ भी बढ़िया आ रही है, फिल्टर भी डल गया ना वहाँ। अब यहाँ से बस चलते हैं। क्या हो गया है ऐसे, कैसे टूट गया कुछ तो काट रहा है। एक तो एक गंदी बहुत हो रखी है, उसको धोऊंगा जाके, बढ़िया चिपका दूँगा। और बस अब एक ट्रिप मारनी है इस बाइक पे, सर्विस हो गया इसकी। तो गाइस सर्विस करा ली बाइक की और बढ़िया चल रही है एकदम, मक्खन भी, मतलब शानदार चल रही है अब। और अब उम्मीद है कि तेल कम पिएगी, तो बस एक टूर मारा जाएगा शानदार वाला। अब इस पर इससे टाइम लगेगा तो वैसे टूर मार देंगे। तो गाइस ये रही अपनी बाइक और इसका काम हो गया है। अब इसकी सर्विस हो रखी है, बड़ी वाली टिप टॉप वाली सर्विस हो रखी है, वे एन चलेगी मक्खन की तरह। और मौसम कुछ ऐसा हो रखा है कि बारिश होने वाली है ऐसा लग रहा है, लेकिन बारिश होगी नहीं, क्योंकि यहाँ तो बारिश मुश्किल ही है कि होगी, है ना। गर्मी बहुत है एक तो, जैसी गर्मी में बजने से अच्छा है कि घर को चलते हैं, क्योंकि बहुत गंदी गर्मी है। और यहाँ पे ना हेलमेट उतारा था ना मैंने, जब यहाँ पे मेरे ना पता नहीं हल्का सा कट जैसा लग गया, ये देखो, ये तो दर्द हो रहा है अभी यहाँ पे, बड़ा गंदा जैसे। देखो बाल हटाओ, ये देखो यहाँ जैसे ना हेलमेट की वजह से, हेलमेट का कड़ू जैसा होता है ना, इससे लग गया। तो लेट्स गो गाइस बैक टू होम। गाइस होने लगे थे भूख, मैं कुछ खा लिए। तो गाइस स्प्रिंग रोल खा लो, फिलहाल मैं तो खा रहा हूँ, तुमने खाने आ जाओ। चीयर्स। तो गाइस अपना खाना पीना हो गया, अब निकलते हैं घर को यहाँ से। एक बार यार, बाय।